ये देखो माँ उठते सार नीचे गई है। नहीं थोड़ा लेट ही रही, अभी आई है नीचे। वो देख शन्ना कैरेट का है और पीस का है। देखो माँ माशाल्लाह से दोनों सही बताया इसने। अच्छा शन्नू शन्नू मंकी का है, मंकी मंकी का है, मैट पे मंकी का है, मंकी मंकी। नहीं फिंगर रखो, क्लोज जाके फिंगर रखो। मंकी। अच्छा स्नेक का है, स्नेक स्नेक। पेंगुइन का है, पेंगुइन पेंगुइन। माशाल्लाह। अच्छा विंड मिल का है, विंड मिल उसी के ऊपर बैठी हुई। नहीं विंड मिल पे थोड़ी कंफ्यूज है अम्मा, मैंने इसको ये सिखाया माशाल्लाह से तीनों चीज़ें, मंकी स्नेक और पेंगुइन।